हेलो गाइस, वेलकम टू सर्किट इफेक्ट। तो चलिए आज का जो हमारा वीडियो होम थिएटर रिपेयर पे, और इस होम थिएटर में प्रॉब्लम है कि इसका जो ओरिजिनल बोर्ड है ब्लूटूथ वाला वो ख़राब हो चुका है, और इस बोर्ड के जगह में कौन सा ब्लूटूथ वाला बोर्ड लगाएंगे इसी के बारे में इस वीडियो में आज मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए एक छोटा सा इंट्रो के बाद इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं इसमें न्यू ब्लूटूथ कौन सा लगाएंगे, इसके बारे में जान लेते हैं। चलिए छोटा सा इंट्रो पर इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हेलो गाइस, तो चलिए आज का जो हमारा वीडियो होम थिएटर रिपेयर पे, तो चलिए इस होम थिएटर में जो प्रॉब्लम है आगे का जो इसका पैनल है ब्लूटूथ वाला, तो हर कोई होम थिएटर में ऐसा पैनल लगा हुआ था। तो इस सेम अगर होम थिएटर है तो इस होम थिएटर में अगर ये वाला बोर्ड आपका ख़राब हो जाता है किसी कारणवश, हाई वोल्टेज किसी भी कारणवश, तो इसके जगह में दूसरा मॉड्यूल आप इसमें ब्लूटूथ वाला वो लगा सकते हैं। कोई भी होम थिएटर हो, फिलहाल इस होम थिएटर के बारे में बात करेंगे। अगर दूसरा होम थिएटर में आप लगा नहीं पाओ तो ऐसा होम थिएटर अगर आता है तो मैं उसके ऊपर भी वीडियो बना के आपको दिखाऊंगा। फिलहाल इस होम थिएटर में जो प्रॉब्लम है उस प्रॉब्लम के अनुसार मैं आज वीडियो में बताऊंगा, उस अनुसार इसमें आप बना पाओगे आसानी तरीके से। तो चलिए यहाँ पे जो प्रॉब्लम थी, इसको हाई वोल्टेज के कारण ये जो ब्लूटूथ किट है ख़राब हो चुका है। तो यहाँ पर जो है हम इसका वोल्टेज चेक करेंगे। पहले जो दो कैपेसिटर है, ये दोनों कैपेसिटर में कितना वोल्टेज आ रही है। फिलहाल तो मैं नॉर्मली आपको वोल्टेज चेक करके दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे 13 वोल्ट आ रही है और इसमें भी 13 वोल्ट हमको मिल रही है 12/0/12 के हिसाब से। तो यहाँ पे एक छोटा सा 7805, जिससे कि यहाँ से पावर इसको जा रही है 5 वोल्ट, जो कि आगे वाली ब्लूटूथ किट के लिए। बट यहाँ पे क्या हुआ है, इस होम थिएटर में जो 5 वोल्ट जाने का है, तो 5 वोल्ट नहीं जाके उस किट को 13 वोल्ट 12 वोल्ट पहुंच गया है, जिस कारण से ये जो ब्लूटूथ वाला किट है वो ख़राब हो चुका है। और यहाँ पे एक छोटा सा 7805 लगे हुए, देखिए यहाँ पे दिखा रहा हूँ आपको। ये जो 7805 है ये ख़राब हो चुका है, 7805 IC, तो ये ख़राब हो चुका है, जिस कारण से आगे वाला ब्लूटूथ किट हमारा ख़राब हो गया। तो यहाँ पर हम इसको खोल के चेंज करेंगे और यहाँ पर 7805 लगाएँगे। उसके बाद यहाँ पर वोल्टेज हमारा जो है 5 वोल्ट सही हो जाएगा। सही होने के बाद हमारा जो है आगे प्रोसेस आपको वीडियो में बता रहा हूँ। उसके बाद ब्लूटूथ किट लगाने के बारे में भी बताएंगे। यहाँ पे जैसे चेक करेंगे 13 वोल्ट इसमें मिल रहा है और दूसरा वाला पॉइंट में भी 13 वोल्ट मिल रहा है, तो समझेंगे कि ये जो छोटा सा 7805 का जो ट्रांजिस्टर IC, तो वो ख़राब हो चुका है। लगभग यहाँ 5 वोल्ट हमको मिलना चाहिए। तो 7805 नंबर का जो ट्रांजिस्टर है इसको इजीली आप खोल लेंगे और यहाँ पे दूसरा ट्रांजिस्टर आपको लगाने के बारे में बताएंगे। तो चलिए आगे वीडियो में बने रहिए, और जो इस चैनल पे न्यू है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ताकि जो भी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आप देख पाएंगे। तो ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो हमारे चैनल पे मिलती रहती है। तो ये 7805 नंबर का ट्रांजिस्टर है, इसको यहाँ पे चेंज करेंगे और यहाँ पे 5 वोल्ट दे के देखेंगे। फिलहाल तो एक में 14 वोल्ट आया और एक में 0 आ गया। तो इस तरह से चेक करेंगे, एक में 0 हो गया खोलने के बाद। तो चलिए हम यहाँ पे 7805 लगाएंगे। एक नंबर में इनपुट 12 वोल्ट देंगे 7805 का जो पॉइंट है, और बीच वाला को ग्राउंड के साथ, और लास्ट जो है 3 नंबर उसमें हमको आउटपुट 5 वोल्ट मिलेगा। इसका सर्किट डायग्राम डिस्क्रिप्शन में लिंक में दे दूंगा, उस हिसाब से आप इसको कनेक्शन कर पाएंगे 12 वोल्ट में। चलिए यहाँ पे मैंने सारा चीज़ को चेक कर लिया, और 14 वोल्ट और एक तरफ 0, तो एक तरफ हमें ये 5 वोल्ट बना के देगी ये जो 7805 है। चलिए यहाँ पे कनेक्शन करते हैं बीच वाला पॉइंट को ग्राउंड के साथ और पहला पॉइंट को 12 वोल्ट के साथ, मतलब 13 वोल्ट जो भी है इसमें। तो चलिए यहाँ पे ये नॉर्मली 12-13 वोल्ट के अंदर में वर्क करता है ये ट्रांजिस्टर। तो चलिए यहाँ पे पहला पॉइंट को यहाँ पे कनेक्ट कर देते हैं 14 वोल्ट में, और आउटपुट मुझे मिलेगा 3 नंबर का पिन में, जहाँ पे 5 वोल्ट मिलेगा। तो यहाँ से हमें 5 वोल्ट पूरी मिल गया। और जो हम जो ब्लूटूथ किट इसमें लगाने वाले हैं हम लोग, तो उस किट का वोल्ट भी 5 वोल्ट उसको चाहिए, इसीलिए मैं यहाँ पे 5 वोल्ट को पहले सही करना होगा, जिस कारण से हमारा जो ब्लूटूथ किट है ख़राब हुआ है। तो चलिए आगे जो कनेक्शन है, बहुत सारा कनेक्शन है इसमें, वीडियो में बना रही है, नहीं तो आपका जो होम थिएटर है सही से नहीं बन पाएगा। इस बोर्ड में भी एक स्विचिंग है, उस स्विचिंग को भी आपको शॉर्ट करना होगा। तो आगे वीडियो में आपको बताऊँगा, तभी आपका जो है बोर्ड ऑन होगा। उसके लिए भी 5 वोल्ट इस बोर्ड को चाहिए, तभी जाकर आपका जो होम थिएटर पूरा तरीके से ऑन होकर काम करेगा। तो चलिए यहाँ पे ब्लूटूथ किट लगाने के बारे में जानते हैं, और ब्लूटूथ किट लगा कौन सा किट लगाएंगे। तो यहाँ पे देखते हैं 5 वोल्ट हमें आउटपुट यहाँ पे हमको मिल रहा है कि नहीं, चेक कर लेते हैं एक बार, क्या कि मुझे यहाँ पे 5 वोल्ट नहीं चाहिए। तो देखिए 5 वोल्ट मुझे मिल रहा है, 7805 जो लगा है आउटपुट में 5 वोल्ट। तो यहाँ पे मुझे 5 वोल्ट मिल चुका है,
मल्टीमीटर से नॉर्मली आप चेक कर पाएंगे। माइनस प्लस तो आपको मल्टीमीटर से पता चल जाएगा, जिससे कि आप ब्लूटूथ में कनेक्शन कर पाएंगे। गलत कनेक्शन नहीं करें, नहीं तो ब्लूटूथ किट आपका ख़राब हो सकता है। तो ध्यानपूर्वक आप इस काम को करेंगे। तो यहाँ पे किट लगा और इसका 2 पिन है, माइनस प्लस यहाँ से देखेंगे, जिससे कि VCC और 5 वोल्ट उसके अनुसार ही कनेक्शन करें। इस वायर में कोई भी कनेक्शन लगा देंगे तो गलत से ख़राब हो जाएगा। यहाँ पे ध्यान देना, 5 वोल्ट और VCC जो बोर्ड में लिखा हुआ उस पिन का पॉइंट कहाँ पे हमको मिल रहा है, उस अनुसार यहाँ पे कनेक्शन करेंगे और ब्लूटूथ किट को चालू करके देखेंगे। पहले हो सकता है फिर गलत कनेक्शन से ख़राब हो जाए, तो ऐसा प्रॉब्लम कभी काल होता है, लेकिन चांस कम है। आप कनेक्शन कम से कम पूरी तरीके से ध्यान देके ही कनेक्शन करें। चलिए मेरा यहाँ पे एक कनेक्शन हो चुका है और सेकंड नंबर कनेक्शन को भी यहाँ पे कर लेते हैं और देखते हैं हमारा जो ब्लूटूथ किट पैनल चालू हो रहा है कि नहीं। उसके बाद आगे जो है ऑडियो, इसमें आउटपुट कहाँ से लेंगे और ऑडियो AUX का जो पिन है कहाँ पे लगेगा, वो सारे इस वीडियो में आपको बताएंगे। तो चलिए, जो इस चैनल पे न्यू है प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ताकि जो भी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आप देख पाएंगे हमारे चैनल पे। ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो हमारे चैनल पे मिलते रहती है। तो चलिए यहाँ पे दूसरा पॉइंट को भी जोड़ लेते हैं, प्लस पॉजिटिव और नेगेटिव। यहाँ तो मुझे पता नहीं चल रहा, लेकिन मैंने जो मल्टीमीटर से चेक किया उसके अनुसार मैं नेगेटिव और पॉजिटिव का कनेक्शन कर लिया हूँ। आप भी अपना अनुसार नेगेटिव और पॉजिटिव का कनेक्शन कर लेंगे। चलिए यहाँ पर जो हमारा है कनेक्शन हो चुका है और ब्लूटूथ किट भी हमारा ऑन हो गया है। ये देखिए चुका है। और इस ब्लूटूथ किट को खोलते हैं पहले, और यहाँ पे इसको ब्लूटूथ किट को एक फाइबर वाला जो इसका बॉडी है उसमें कटिंग करके लगाते हैं, जैसे कि यहाँ पे है। तो इस ब्लूटूथ किट को इसी जगह पे लगाएंगे जहाँ पे हमारा पहले ब्लूटूथ किट लगा हुआ था। तो आपके होम थिएटर के अनुसार आपको लगाना होगा। तो यहाँ पर चलिए इसको कटिंग करते हैं। कटिंग करने का जो ट्रिक था पहले मैंने बता चुका हूँ, और अभी जो नॉर्मल ट्रिक हमारा उसी तरीके से मैं कर रहा हूँ। पहले एक ट्रिक अच्छा सा बनाया था, जिससे कि यहाँ पे ब्लूटूथ किट को आसानी तरीके से कटिंग करके आप लगा सकते हैं, लेकिन यहाँ पे हमारे पास कुछ जुगाड़ नहीं होने के कारण मैं उस तरीके से कटिंग अभी नहीं कर रहा हूँ। चाकू होने से हो जाता। तो यहाँ फ़िलहाल नॉर्मल तरीके से कटिंग करते हैं। तो चलिए यहाँ पे इसको कटिंग करके लगाते हैं। तो यहाँ पे नाप लेंगे, जिस साइज़ में हमारा जो ब्लूटूथ किट है उस हिसाब के अनुसार यहाँ पे नापी ले लेंगे, और नाप लेने के बाद यहाँ पे कटिंग करेंगे। तो चलिए यहाँ पे जो नाप है हमने नाप ले रहा हूँ, उसके बाद इसको कटिंग करेंगे। तो यहाँ पे जो हमारा है नाप हो चुका है, और इसको सोल्डरिंग आयरन की मदद से यहाँ पे कटिंग करेंगे। तो चलिए यहाँ पे कटिंग कर लेते हैं और उसके बाद आगे वीडियो में देखते हैं। अब चलिए दोस्तों, यहाँ पे जो है इस ब्लूटूथ किट में कनेक्शन करेंगे, जहाँ से मुझे आउटपुट ऑडियो मिलेगा और इनपुट ऑडियो इसमें लेंगे। तो ये जो ब्लूटूथ किट है पहले वाला, उसमें लगा हुआ 2
केबल है हमारा जो है आउटपुट ऑडियो का और एक आउटपुट इन का, ये एक्स जिसमें जैक लगा के बजाते हैं। तो दोनों में से कोई एक क्लिप को मैं इसमें लगा के देखूंगा जिसमें मुझे आउटपुट साउंड अगर मिल जाता है जिसमें, तो उससे समझ जाएंगे कि हमारा जो इसमें आउटपुट मिल रहा है इसमें नहीं मिल रहा है। जिसमें नहीं मिल रहा वो हमारा AUX है। तो यहाँ पे लिखा हुआ साफ साफ बोर्ड में है, इसमें लिखा हुआ प्लस आपको समझ में नहीं आता है तो सिंपली ये दो केबल है तो दोनों में कोई एक को लगा के देखेंगे, जिसमें मुझे साउंड मिल जाता है उसको लगा के छोड़ देना, जिसमें नहीं मिलता उसको AUX वाला जो पिन है ब्लूटूथ किट में आपको दिया है उसमें जाके लगा देना। तो आपका जो होम थिएटर जो केबल के थ्रू बजाते हैं टीवी के थ्रू, टीवी से कनेक्ट करते हैं, वो सारा कनेक्ट इसमें होगा जो पहले आपका हो रहा था। तो चलिए यहाँ पे ये जो केबल है क्लिप है, इस क्लिप को लगाते हैं और इसमें से मुझे आउटपुट ऑडियो मिलती है लेफ़्ट राइट की जो है 3 वायर में। तो 3 वायर वहाँ पर भी मुझे मिल रही है और वही 3 वायर को यहाँ पे कनेक्ट करके देखेंगे। तो पहला जो यहाँ पे है कोई भी एक ठो कटिंग, यहाँ पे मैंने एक कटिंग कर लिया। अगर इसको लगाते हैं अगर साउंड मुझे नहीं मिल रही है, नहीं कुछ हो रही है, तो इसको हटा देंगे फिर दूसरा लगा के देंगे। दूसरा में तो 100% है कि आपको साउंड मिलेगा ही मिलेगा। तो जिसमें साउंड नहीं मिलेगा वो AUX मतलब जैक से बजाने वाला है। जैक से बजाने वाला को जैक वाला सिस्टम में लगाएंगे, जिससे कि AUX करके लिखा होगा ब्लूटूथ किट में लेफ़्ट राइट करके, तो उसमें कनेक्शन होगा। तो यहाँ पे लेफ़्ट राइट के अनुसार यहाँ पे ग्राउंड को ग्राउंड में, बीच वाला को ब्लैक वाला में कनेक्ट कर लेंगे और लेफ़्ट राइट को लेफ़्ट राइट के साथ कोई भी कनेक्शन कर सकते हैं। चलिए यहाँ पे पहले इसको कनेक्शन कर लेते हैं, उसके बाद आगे देखते हैं कौन सा कनेक्शन कहाँ पे किया जाएगा। चलिए यहाँ पे हमारा जो है कनेक्शन हो रहा है, सोल्डरिंग कर लेंगे अच्छा तरीके से ताकि कोई भी कनेक्शन लूज ना हो, साउंड में कोई डिफेक्ट नहीं आना चाहिए। तो यहाँ पे जो है सारा सोल्डरिंग करके कनेक्शन अच्छे तरीके से कर लेते हैं और कनेक्शन करने के बाद आगे वीडियो में आपको बताते हैं कि इसका जो AUX वाला भी कनेक्शन कहाँ पे होगा इस किट में। और बहुत ही आसान है दोस्तों इसको कनेक्शन करना और इसको कनेक्ट करके मतलब इसमें कनेक्शन करके बजाना, और बहुत ही सिंपल और बहुत ही कम खर्चा में आपका ये जो होम थिएटर है, ये जो किट का प्रॉब्लम जो ख़राब हो गया वो सॉल्व हो जाएगा आपका। तो चलिए यहाँ पे जो हमारा कनेक्शन हो चुका है और इसको ग्लू गम की सहायता से इसको टेपिंग कर देंगे, मतलब जो टेप हम करते हैं तो यहाँ पर ग्लू गम की सहायता से चिपका देंगे ताकि कोई भी वायर आपस में शॉर्ट नहीं होगा। तो ये हमारा हो चुका है और इसमें अब आगे कनेक्शन जो है बताता हूँ। और ये हमारा लगभग हो चुका है और आगे देखते हैं वीडियो में। अब चलिए फ्रेंड, ये जो क्लिप है ये नॉर्मल कुछ आउटी क्लिप है जिसके कारण यहाँ पे इस क्लिप का कोई काम नहीं है। जैसे कि ये क्लिप आपका बटन के लिए थी, हाँ बटन के लिए, तो बटन के लिए कोई काम करनी है तो उसको क्लिप कोई दूसरे काम के लिए, जो क्लिप का मुझे कोई काम नहीं थी इस होम थिएटर में, तो उसको हटा देंगे। अब यहाँ पे देखिए यहाँ पे AUX करके लिखा हुआ 3 पिन है, तो दूसरा वाला जो पिन हम बताया वो पिन यहाँ पे कनेक्ट होगा। जैसे कि ब्लैक वाला को बीच में लगाना है और दोनों साइड बच जाएगी जो लेफ़्ट राइट करके लिखा होगा, तो रेड और वाइट जो है दोनों को दोनों तरफ लगा देंगे, किसी को एक तरफ किसी को एक तरफ। तो चलिए यहाँ पे कनेक्शन कर लेते हैं इस 3 पॉइंट में, इजीली आप यहाँ पे कनेक्शन कर पाएंगे, जिससे कि आपका जो जैक के थ्रू जो बजाते हैं वो कनेक्शन इसमें हो जाएगा। उसके बाद इस होम थिएटर में एक कनेक्शन आपको और करना होगा, आगे वीडियो में बताता हूँ, तब जाके जो आपका जो होम थिएटर का सिस्टम जो साउंड आने का जो होम थिएटर का जो फंक्शन है तभी ऑन होगा, नहीं तो होम थिएटर आपका कभी ऑन नहीं होगा। तो चलिए पहले यहाँ पे कनेक्शन कर लेते हैं, उसके बाद वो भी जो सेटअप है वो सेटअप के बारे में भी आपको बता देते हैं। सिर्फ एक छोटा सा सेटिंग है जिससे आपका जो होम थिएटर पूरा तरीके से ऑन हो जाएगा और आपको बजने लगेगा। मैं जब यहाँ पे कनेक्शन किया और सारा चीज़ करने के बाद नहीं बजने लगा तो उस चीज़ का भी प्रॉब्लम का पता किया, तब जाके मुझे पता चला कि यहाँ पे इस मतलब जो प्रॉब्लम हुआ है, जो ब्लूटूथ किट है, इस ब्लूटूथ किट से कुछ एक स्विचिंग काम कर रहा था, तब जाके वो पैनल जो होम थिएटर का बोर्ड है वो ऑन होता है। तो उस चीज़ को यहाँ पे इनेबल करना होगा, मतलब कि शॉर्ट करना होगा या स्विच के थ्रू उसको काम करना होगा। वो होने के बाद ही आपका जो है पूरे तरीके से होम थिएटर का बोर्ड काम करेगा, उसके बाद ही आपका यहाँ पे साउंड आएगा। इसलिए यहाँ पे 3 पॉइंट का जो इजीली कनेक्शन जो कर रहा है आपको बताया, बीच वाला को जो ग्राउंड वाला ब्लैक वाला है बीच में डालेंगे और लेफ़्ट राइट को लेफ़्ट राइट के साथ कनेक्शन कर देंगे।
तो चलिए यहाँ पे जो हमारा कनेक्शन हो चुका है, उसके बाद यहाँ पे चेक करके भी देखेंगे। तो फिलहाल एक जो कनेक्शन है उसको भी आपको बता देते हैं, जिसके कारण आपका जो होम थिएटर का बोर्ड का सिस्टम ऑन होगा। चलिए यहाँ पे पहले कनेक्ट कर लेते हैं सारे केबल कनेक्शन को। उसके बाद सारा केबल को कनेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद आगे देखते हैं वीडियो में। वीडियो पर बने रहिएगा, तभी आपको पूरा तरीके से समझ में आएगा और ये होम थिएटर का प्रॉब्लम जो है इसमें सॉल्व कर पाइएगा। नहीं तो नॉर्मली आप इस होम थिएटर का प्रॉब्लम को सॉल्व करना थोड़ा सा कठिन ही है। तो चलिए यहाँ पे सारा कनेक्शन कर लिया हूँ और इतना ही छोटा सा कनेक्शन करना है। उसके बाद एक चीज़ और है जो बोर्ड के साथ करना है, जो मैं बता रहा हूँ आगे वीडियो में। इसलिए इसको कनेक्ट कर लेते हैं और ये भी हमारा कनेक्ट हो गया है। कनेक्ट कर लिया मैं और आगे चलिए। पावर केबल और ये भी जो कनेक्शन है वो कर लेते हैं। और ये जो हमारा सारा चीज़ इसमें लग चुका है। और मैं आगे आप यहाँ पे जो प्रॉब्लम है, एक जो केबल यहाँ पे थी, एक पॉइंट थी जिसके कारण यहाँ पे स्विचिंग का काम कर रहा था, जिसके कारण से ये होम थिएटर बोर्ड हमारा ऑन नहीं हो रहा है। तो चलिए यहाँ पे दिखाते हैं कहाँ पे क्या करना है आपको। यहाँ पे जो है 2 पिन आपको मिलेगी। यहाँ पे जो है आपको मल्टीमीटर से पहले यहाँ पे चेक करेंगे 5 वोल्ट कहाँ पे मिल रही है। और 5 वोल्ट जो पिन में मिलेगी उसकी लास्ट वाला जो पिन है उसके साथ इसको शॉर्ट करना है। चलिए आपको दिखाते हैं यहाँ पर शॉर्ट करके। 5 वोल्ट का बगल वाला पिन अर्थात लास्ट वाला पिन, उसको शॉर्ट करना है इसमें। इसलिए यहाँ पर शॉर्ट करते हैं आपका जो होम थिएटर है ऑन हो जाएगा, होम थिएटर का बोर्ड। अगर ये सेम होम थिएटर है तो, अगर नॉर्मली दूसरा होम थिएटर है तो उसमें कोई शॉर्ट नहीं करना है। नॉर्मली कोई दूसरा होम थिएटर है तो उसमें कोई शॉर्ट नहीं करना है। और दूसरा होम थिएटर में कोई शॉर्ट नहीं करना है और उसमें जो है प्रॉब्लम है, इसलिए अब इसमें सॉल्व कर पाएंगे। तो ये जो प्रॉब्लम है हमारा सॉल्व हो चुका है और इसको चेक करके देखते हैं होम थिएटर बज रहा है कि नहीं। तो नॉर्मली मैं यहाँ पे एफएम बजा के दिखाऊंगा, क्योंकि कोई भी सॉन्ग प्ले करेंगे तो हमारा जो यूट्यूब चैनल पे कॉपीराइट क्लेम आ जाएगा, इसीलिए मैं सॉन्ग प्ले करके नहीं दिखाऊंगा। चलिए हमारा जो है होम थिएटर ऑन हो चुका है और ब्लूटूथ सारा चीज़ साउंड मेरा आने लगा है। तो नॉर्मली आप करेंगे तो आपका जो सारा काम बन जाएगा। तो चलिए ये वीडियो कैसे लगा लाइक एंड कमेंट, और जो चैनल पर न्यू है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि जो भी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आप देख पाएंगे। तब तक के लिए बाय।